हाँ, नाम बताइए। नमस्कार। क्या समस्या था आपके साथ? सांस में प्रॉब्लम था। कितने दिनों से? करीब ज़्यादा दिन तो सांस वाला प्रॉब्लम नहीं रहा, खांसी था ज़्यादा। अच्छा, अच्छा। 2 महीना से 2 महीना से। और भी कहीं दिखवाए थे? दिखाए थे हॉस्पिटल में, ठीक नहीं हुआ। मेरे पास कितना दिन उपचार चला? 20 दिन, 1 महीना हो चुका। हाँ, 1 महीना लमसम हो गया। अभी आप ठीक हैं? और लोग क्या बोलना चाहेंगे? जैसे आपके जैसे जो पीड़ित हैं सांस से संबंधित, जिनको खाँसी ठीक नहीं हो रहा है। और दिखा सकते हैं, सब और सब दिखाएँगे तो अच्छा हो जाएगा। संतुष्ट हैं? और लोग भी